वक्रतुंड महाकाय निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। हाथी की तरह सूंड वाले गणेश भगवान करोड़ों सूर्य के मुकाबले में आपकी ताकत है। निर्विघ्नं कुरु मे देव, जो काम शुरू करना है इसमें कोई विघ्न ना आए, प्यार से भावना से लगन से पूरा कर सके ऐसा आशीर्वाद देना। नमस्कार। डब्बा ज्ञानदा बलि राजा धर्मदा महाबला तेना विनाश कर कम नमामि विघ्नेश्वर काद पंकजम। बस बस ठीक है। हेलो जी तोड़ लो। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम सज्जना। नहीं वो गल नहीं है। चलो अच्छा मारिए जी, मारो मारो। शंकर भगवान की जय। ना गल सज्जे सजी दम में। हां एक सजा के लगो मेरी। आज हम जिस जगह पे खड़े हैं, शिव मंदिर टू दंदानी शमशान घाट पे जो रोड जा रही है, ये जहाँ से 1 किलोमीटर दूरी पर है। और जो हमारी शव यात्रा इससे पहले जाती थी, वो यहाँ से 2 किलोमीटर हमें घूम के जाना पड़ता था। समाज को बहुत बड़ी दिक्कत थी। एमएलए साहब के रिक्वेस्ट की समाज की तरफ से, और आज उन्होंने ये बहुत बड़ा दिवाली तोहफा दिया है, आशीर्वाद दिया है। ये 15 से 20 लाख का जो ये प्रोजेक्ट है, ये आज शुरुआत इसकी हो चुकी है। उनके आशीर्वाद से हम चाहते हैं, हम दुआ करते हैं, एमएलए साहब को मुबारक देते हैं कि आने वाले समय में भी उनकी जीवन सुखद हो, और आने वाले और भी आशीर्वाद। ऐसा नहीं कि यहाँ काम रहा है वो वाला काशी उसी में, उनके बड़े पैमाने में काम चल रहे हैं। हम सभी समाज को ये मुबारक देते हैं जिन्हें ऐसा होनहार लीडर हम सारे समाज को हमें दिया। और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में जो भी त्रुटियाँ रह गई हैं वो भी पूरी करेंगे एमएलए साहब, और बहुत ज़्यादा जरूर से ज़्यादा काम जो इस लेवल पे कर रहे हैं, समाज के काम कर रहे हैं और बढ़ चढ़ कर रहे हैं। हमें इस चीज़ की बहुत बड़ी खुशी है कि हमें ऐसा लीडर मिला जिससे हमें जितनी हमारे समाज की तरफ से जो जरूरतमंद डेवलपमेंट थी वो पूरी हो रही है।